Hello, my student of class 12th science. Now, today we discuss the more concept and questions of the chapter determinant, in which already we have discussed a lot of questions based on different concept as the adjoint inverse and then linear simultaneous equation also. In previous video, we already discussed about the procedure that how we can get a proper solution of three variable x, y, z regarding to the simultaneous three linear equation in three variable x, y, z. So now today we discuss the more questions based on the on that concept in which we have three simultaneous linear equation. And first of all, in step number one, we have to write down the given system into the matrix form, that is AX equals to B. And then we have to find out the value of matrix A as well as matrix X. X means a column matrix of the variable. ठीक है, जिसमें होते हैं X, Y, Z, matrix of order 3 by 1, as well as matrix B. Matrix B is the column matrix which contain the element from the right hand side of the all three equations. So we have to use a matrix method to find out the value of three variable x, y, z. In the first step, we have to write down the given system into the matrix form like AX equals to B, and in which we have to find out the value of A, X and B. Basically, A is the square matrix of 3 by 3 order or maybe 2 by 2. If we have a two linear equation in two variable, that A will be a square matrix of 2 by 2, but whenever we have a 3 linear equation in 3 variable, then A will be a square matrix of 3 by 3 order. Then we have to find out the value of X. X is basically a column matrix in which we have a single column but 3 rows if we have 3 equation. But whenever we have 2 equation, then X is the column matrix of 2 by 1. Clear? And in similar way, B is also a column matrix. So after find the value of these three matrix A, X and B, we have to proceed further. So after this, we have to find out the value of determinant of A. We have to convert the matrix A into the determinant A. Clear? The position of element will be same. It doesn't change. Clear? So basically, format is changing. We have to convert that matrix into determinant and find the value of determinant of A. Clear? After expanding about any row or about any column, we find the value of determinant of A. Clear? And remember always, if determinant of A is zero, then system is inconsistent. But whenever determinant of A is not equals to 0, then system is consistent. Basically, we have two terms, consistent and inconsistent. So remember always, whenever determinant of A is 0, then system is inconsistent. But whenever determinant of A is not 0, then system will be consistent. ये बात आप ध्यान रखें। इसके बाद में आता है स्टेप नंबर टू, और स्टेप नंबर टू में होता है कि हम निकालते हैं वैल्यू ऑफ ऑल कोफैक्टर। ठीक है, C11, C12, C13, C21, C22, C23 एंड आफ्टर दैट फॉर द लास्ट रो C31, C32 एंड C33। सो रिमेंबर ऑलवेज, इफ द मैट्रिक्स ए इज अ स्क्वायर मैट्रिक्स ऑफ 3 by 3 ऑर्डर, देन वी हैव 9 कोफैक्टर्स and the sign of these cofactor will be plus, minus, plus, minus, plus, minus, plus, minus and so on. Clear? But whenever we have a square matrix A of 2 by 2 order, then we have only 4 cofactor. C11, C12, C21, C22. Then C11 will be positive, C12 as well as C21 will be negative. But C22, the last cofactor of a square matrix of 2 by 2 order will be positive. Clear? तो ध्यान रखें कि matrix A अपने आप में किस order की है? If matrix A is the order of
3 by 3, then we have 9 cofactor and sign of these 9 cofactor will be alternate. Starting will be positive, positive, negative, इस तरह से चलता है. उसके बाद जब आप निकाल लेते हैं सभी कोफैक्टर की वैल्यू, तब निकालते हैं बाद में उसके एडजॉइंट ऑफ ए. एडजॉइंट ऑफ ए की डेफिनेशन क्या होती है? एडजॉइंट ऑफ ए की डेफिनेशन होती है कि एडजॉइंट ऑफ ए इज द ट्रांसपोज ऑफ ऑल कोफैक्टर्स. पुट द वैल्यू ऑफ 9 कोफैक्टर C11, C12, C13, C21, C22, C23, C31, C32, C33 into the matrix. And after putting the value of these 9 cofactor, you have to transpose of that matrix. Cofactor को put करने के बाद उनके place पे उसका transpose करेंगे और वहां से निकालेंगे आप adjoint of A की value. After finding the value of adjoint of A, you have to find out the value of inverse. Inverse of a matrix equals to 1 upon determinant of A into adjoint of A. Determinant of A की value जो आप निकालते हैं step number 1 के बाद, और adjoint of A जिसको आपने अभी निकाला है उसको रख देंगे. लेकिन ध्यान देने वाली बात यहाँ पे ये होगी कि 1 upon determinant of A की value 1 upon 6, 1 upon minus 6, 1 upon 10 इस तरह से आती है, जिसको हम कभी मल्टीप्लाई नहीं करते हैं अंदर. उसका रीजन ये है कि यदि 1 अपॉन डिटरमिनेंट ऑफ ए की वैल्यू को आप मल्टीप्लाई कर देंगे तो एडजॉइंट ऑफ ए की जो मैट्रिक्स आई थी वो सारी की सारी मैट्रिक्स फ्रैक्शन फॉर्म में हो जाएगी. तो 1 अपॉन डिटरमिनेंट ऑफ ए की वैल्यू ये लास्ट तक ऐसे ही बाहर रखते हैं, उसको अंदर मल्टीप्लाई नहीं करते हैं. समझ में आया कुछ? क्योंकि प्रोसेस हो जाएगा फिर थोड़ा टिपिकल. फ्रैक्शन वैल्यू को जब आप ऐड करेंगे माइनस करेंगे तो वहां पे जाना पड़ता है फिर एलसीएम, एंड दैट इज टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस. सो अवॉइड दैट प्रोसेस. क्लियर? चलिए, तो उसके बाद में आता है लास्ट स्टेप, एक्स इक्वल्स टू ए इनवर्स बी. कई बार बच्चे कहते हैं कि सर एक्स इक्वल्स टू ए इनवर्स बी कहां से आ गया? जब ए एक्स इक्वल्स टू बी में आप लेफ्ट एंड राइट बोथ साइड में प्री मल्टीप्लीकेशन करेंगे ए इनवर्स से, तो तब मिलता है हमें ए एक्स इक्वल्स टू बी से एक्स इक्वल्स टू ए इनवर्स बी. क्लियर? आइए जरा, ए एक्स इक्वल्स टू बी, यहां पे प्री मल्टीप्लाई कीजिए ए इनवर्स से दोनों तरफ, लेफ्ट एंड राइट बोथ साइड. तो आएगा ए इनवर्स इंटू ए इंटू एक्स इक्वल्स टू ए इनवर्स बी. A inverse A, that is identity matrix. तो ये बन जाएगा identity matrix into X equals to A inverse B. So X equals to A inverse B, that is. ठीक है, तो इस तरह से A X equals to B से हमें मिलता है X equals to A inverse B. अब यहां पे A inverse को put करेंगे, B को पुट करेंगे, X को पुट करेंगे और तब निकालेंगे आप अननोन वेरिएबल X, Y, Z की वैल्यू. क्लियर? चलिए क्वेश्चन लेके चलता हूं मैं अभी इस वक्त, और जिससे आप थोड़ा सा और समझेंगे. इन क्वेश्चंस को मैंने काफी कुछ क्वेश्चन करा दिया आपके यहाँ पे, क्योंकि मुझे पता है कि एग्जाम में हर बार आता है और हर बार क्वेश्चन आते हैं और कई बार बच्चों से होते भी नहीं है. तो आप यहाँ पे ये बात ना सोचें कि सर क्वेश्चन कराते रहते हैं और हम बोर हो गए करते करते, ऐसा नहीं है. इन क्वेश्चनों को बेटा जितना आप कर लेंगे उतना ही आपके फायदे की चीज है, क्योंकि ये क्वेश्चन आपको 6 मार्क्स मिलेगा और वहां पर मैटर करती है आपकी स्पीड. ठीक है, यदि आपकी स्पीड कम हुई तो फिर प्रॉब्लम होनी ही होनी है. क्लियर? तो ये बात आप ध्यान रखें, इन क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस करते रहें, इनको पढ़ते रहें और करते रहें. चलिए मैं क्वेश्चन लेके चलता हूं और इसको आप सब ध्यान से लिखेंगे और करेंगे. तो आइए जरा, क्वेश्चन दिया है कि 3x प्लस 2y 3x plus 2y plus z equals to 1000. उसके बाद दिया है 4x
plus y plus 3z equals to 1000 और उसके बाद क्या है कि x plus y plus z equals to 600। क्लियर। सो इस तरह से ये क्वेश्चन दिया है और क्वेश्चन ये बेसिकली दिया हुआ है थ्री वेरिएबल। तो आइए जरा सबसे पहले हम इसको करते हैं मैट्रिक्स फॉर्म में रिप्रेजेंट। तो लिखना पड़ेगा द गिवन सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन, द गिवन सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन कैन बी रिटन इन मैट्रिक्स फॉर्म is as follows. So first of all we have to write down the given system into matrix form. So 3 2 1 4 1 3 1 1 1. Clear? Chaliye aage into x y z equals to 1000 1500 600. सुनना गया। तो सबसे पहले हमने एक दिए हुए सिस्टम को एक मैट्रिक्स फॉर्म में रिप्रेजेंट कर लिया है। दैट इज वी कैन राइट एक्स इक्वल्स टू बी, दैट इज एक्स इक्वल्स टू बी, दिस इंप्लाइज ए इक्वल्स टू 3 2 1 4 1 3 1 1 1, एक्स इक्वल्स टू x y z and b equals to 1000 1500 or 600। तो इस तरह से हमने स्टेप नंबर वन में एक दिए हुए सिस्टम को मैट्रिक्स फॉर्म में लिखा और लिखने के बाद वहां से a x b को हमने निकाल लिया। अब यहां से निकालते हैं फटाफट डिटरमिनेंट ऑफ a की वैल्यू। डिटरमिनेंट ऑफ a की b डिटरमिनेंट 3 2 1 4 1 3 और उसके बाद में आएगा 1 1 1। अब इसको आप एक्सपेंड कर दीजिए तो लिखना पड़ेगा हमें एक्सपेंडिंग अलोंग R1 के अलोंग एक्सपेंड कर रहे हैं। चलिए फटाफट तो जब इसको हम रो वन के अलोंग एक्सपेंड करेंगे तो हमें क्या मिलेगा 3। फर्स्ट रो छोड़िए फर्स्ट कॉलम छोड़िए फटाफट लिखिए 1 3 1 1 प्लस माइनस प्लस सो -2 छोड़िए फटाफट तो बनेगा 4 3 1 1। लास्ट में आएगा 1 1 के लिए थर्ड कॉलम छोड़िए फर्स्ट रो छोड़िए तो बचेगा मेरे पास 4 1 1 1। नाउ इनको ओपन कीजिए फटाफट सो 3 into bracket 1 into 1 1 minus 3 minus 2 4 into 1 4 minus 3 1 4 into 1 4 minus 1। चलिए आगे ये बनेगा 3 into minus 2 minus 2 into 1 और 1 into 3। ठीक है कोई प्रॉब्लम। तो अब ये बनेगा -6 -2 और +3 सो रिजल्ट इज -8 + 3 मीन -5 विच इज नॉट इक्वल टू 0। सो वी कैन राइट सिस्टम इज इनकंसिस्टेंट, सिस्टम इज इनकंसिस्टेंट। चलिए अब इसके बाद निकालेंगे हम फटाफट कोफैक्टर। तो मैं यहां पे लिख रहा हूं ऑल कोफैक्टर्स। पहले बात करते हैं C11 आएगा पॉजिटिव, फर्स्ट रो छोड़िए फर्स्ट कॉलम छोड़िए 1 3 1 1। उसके बाद आएगा C12 इन नेगेटिव फॉर्म। तो
तो भाई सी वन टू के लिए रो वन छोड़ के कॉलम टू छोड़िए तो बचेगा मेरे पास 4 3 1 1। इसके बाद में चलिए आगे C13 पॉजिटिव आएगा और फर्स्ट रो थर्ड कॉलम 4 1 1 1। इसके बाद चलते हैं आगे और बात करते हैं फिर हम C21 मींस सेकंड रो एंड फर्स्ट कॉलम, लेकिन C21 आएगा नेगेटिव। सेकंड रो फर्स्ट कॉलम तो बनेगा 2 1 1 1। उसके बाद C22 सेकेंड रो सेकेंड कॉलम 3 1 1 1। उसके बाद आएगा C23 इन नेगेटिव फॉर्म, सेकेंड रो थर्ड कॉलम 3 2 1 1। उसके बाद C31 आएगा पॉजिटिव तो बनेगा 2 1 1 3। उसके बाद आएगा C32 के लिए बनेगा 3 4 1 3। उसके बाद C33 तो बनेगा 3 2 4 1। चलिए फटाफट इनको सॉल्व कर लीजिए और ये हमें मिलेंगे -2 -1 और 1 3 मिलेगा हमें 3। उसके बाद 2 1 2 2 2 3 ये हो जाएंगे -1 2 -1। उसके बाद 3 1 3 2 3 3 5 -5 5। ठीक है, तो इस तरह से हमें मिल चुकी है सभी कोफैक्टर की वैल्यू। क्लियर? सो अकॉर्डिंग टू द रूल आफ्टर फाइंडिंग द वैल्यू ऑफ 9 कोफैक्टर वी हैव टू प्रिपेयर द एडजॉइंट ऑफ ए। सो एडजॉइंट ऑफ ए इज द ट्रांसपोज ऑफ ऑल कोफैक्टर मीन्स C11, C12, C13, C21, C22, C23, C31, C32 और C33। क्लियर? मुझे वो ड्रॉप करना पड़ेगा ये, तो जल्दी से आप फटाफट लीजिए स्क्रीनशॉट, मुझे आगे चलना है। फिर जल्दी से लीजिए स्क्रीनशॉट, फिर मुझे आगे चलना है। चलिए तो चलिए अब हम एडजॉइंट ऑफ ए निकालने के बाद में रखते हैं वैल्यू। सो एडजॉइंट ऑफ ए इज ट्रांसपोज ऑफ ऑल कोफैक्टर C11 विच इज -2 -2 -1 and 3। आफ्टर दिस वी हैव -1 2 -1 5 -5 5। सो एडजॉइंट ऑफ ए इक्वल्स टू, इसको ट्रांसपोज कीजिए,
फर्स्ट रो विल बी फर्स्ट कॉलम, सेकंड रो विल बी सेकंड कॉलम, थर्ड रो विल बी थर्ड कॉलम. सो माइनस टू माइनस वन थ्री, माइनस वन टू माइनस वन फाइव, माइनस फाइव फाइव. दिस इज द वैल्यू ऑफ एडजॉइंट ऑफ ए. नाउ वी हैव टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ इनवर्स ऑफ मैट्रिक्स मींस ए इनवर्स. A inverse equals to 1 upon determinant of A into adjoint of A. 1 upon determinant of A, which is minus 5. Now put the value of determinant of A, minus 5. Now adjoint of A. Adjoint of A is kum abhi nikala rahi. Yaki is kum. Minus 2, minus 1, 5. Minus 1, 2, minus 5. 3 माइनस 1 5. क्लियर? ध्यान देने वाली बात यहां पे ये है कि 1 अपॉन डिटरमिनेंट ऑफ ए, ये वैल्यू आपको अंदर मल्टीप्लाई नहीं करनी है. यदि आप इससे अभी अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो अंदर जितनी भी वैल्यू है वो सब की सब फ्रैक्शन बन जाएंगी. ठीक है, तो टोटली जो क्वेश्चन है वो फ्रैक्शन में कन्वर्ट हो जाएगा. इसलिए हम अभी 1 अपॉन माइनस 5 की मल्टीप्लाई अंदर नहीं करेंगे. क्लियर? चलिए, ए इनवर्स मिल चुका है. अब इनवर्स के बाद में हमें क्या निकालना है? एक्स वाई जेड की वैल्यू. तो रूल क्या था? रूल था कि जब ए इनवर्स निकल जाए तो उसके बाद में आप लिखते हैं एक्स इक्वल्स टू ए इनवर्स बी. अब इसमें मैट्रिक्स एक्स, मैट्रिक्स ए इनवर्स और बी, इन तीनों को आप पुट करेंगे, सॉल्व करेंगे और निकालेंगे एक्स वाई जेड. एक्स इज द कॉलम मैट्रिक्स ऑफ थ्री वेरिएबल एक्स वाई जेड. यू नो वेरी वेल ए इनवर्स, ए इनवर्स मेरे पास में है 1 अपॉन माइनस 5 इनटू मैट्रिक्स. मैट्रिक्स इज माइनस 2 माइनस 1 5, माइनस 1 2 माइनस 5 3 माइनस 1 5. क्लियर? और अब इसके बाद निकालेंगे आप बी को. रखिए बी की वैल्यू. बी मेरे पास में है 1500 और 600. सॉल्व कीजिए इसको. एक्स वाई जेड 1 अपॉन माइनस 5 रहेगा ऐसे ऐसे ही. अब इसकी मल्टीप्लाई आप इसमें कीजिए तो ये बनेगा माइनस 2 इंटू 1000 प्लस माइनस 1 इंटू 1500 प्लस 5 इंटू 600. ठीक है, उसके बाद बनेगा माइनस 1 इंटू 1000 प्लस 2 इंटू 1500 प्लस माइनस 5 इंटू 600. क्लियर? उसके बाद जो लास्ट रो में बनेगा एलिमेंट वो हो जाएगा 3 इंटू 1000 प्लस माइनस 1 इंटू 1500 प्लस 5 इंटू 600. क्लियर? तो ये बन के आएगी इस नए मैट्रिक्स की वैल्यू. चलिए, तो मैं यहां पे थोड़ा सॉफ्टवेयर कर रहा हूं और वो ये है कि जब आप इस मैट्रिक्स की मल्टीप्लाई मैट्रिक्स में करेंगे तो आपको मिलेगा माइनस 2000 माइनस 1500 प्लस 3000. दिस विल बी अ सिंगल एलिमेंट ऑफ फर्स्ट रो. ये सिंगल एलिमेंट है. तब इसको सोचेंगे ये तीन एलिमेंट है क्योंकि जो मैट्रिक्स यहां बनेगी वो बनेगी 3x1 ऑर्डर की, क्योंकि लेफ्ट में जो मैट्रिक्स है वो ऑलरेडी 3x1 की है और हमें कंपेयर करनी है मैट्रिक्स दोनों तरफ की. दोनों तरफ यदि मैट्रिक्स का ऑर्डर सेम हुआ तभी आप उन्हें कंपेयर कर सकते हैं. मैंने बताया था आपको इफ टू मैट्रिक्स इज इक्वल टू ईच अदर एंड हैविंग अ सेम ऑर्डर then we can compare the corresponding element.
दोनों तरफ इक्वल से इधर और उधर, इन लेफ्ट साइड इन राइट साइड, इफ यू हैव अ टू मैट्रिक्स ऑफ सेम ऑर्डर देन यू कैन कंपेयर द एलिमेंट हु हैव द सेम पोजिशन इन दीज टू मैट्रिक्स. क्लियर? सो यू कैन सी इन लेफ्ट हैंड साइड वी हैव अ मैट्रिक्स ऑफ 3x1 ऑर्डर. सुन आ रहा है कुछ? तुम जो राइट हैंड साइड में बनेगी मैट्रिक्स वो भी 3x1 ऑर्डर की ही बनेगी, तब जाकर के हम कंपेयर करेंगे और निकालेंगे एक्स वाई जेड की वैल्यू. आइए तो इसके बाद हम बनेगा फिर -1 × 1000 +2 × 1500 तो बनेगा 3000 और ये आ जाएगा मेरे पास में. आफ्टर दैट 3 × 1000 -1500 और ये आ जाएगा 3. चलिए -1/5 इसको आप सिंप्लीफाई करेंगे तो सिंप्लीफाई करने के बाद जो एलिमेंट आएगा वो यहां पे होगा -500 -1000 और -1500 मीन्स 100 200 और 300 और इधर मेरे पास में हो जाएगा एक्स वाई जेड. तो अब ध्यान से देखिए आप, देखो लेफ्ट हैंड साइड में 3x1 ऑर्डर की मैट्रिक्स है जिसमें एक्स वाई जेड है. राइट हैंड साइड में एक मैट्रिक्स है जिसका ऑर्डर 3x1 है. फर्स्ट एलिमेंट 100, सेकंड 200, थर्ड 300. सो अब आप एलिमेंट कंपेयर कर दीजिए. एक्स इज 100, वाई इज 200 और जेड इज 300. सो वी कैन राइट एक्स इक्वल्स टू 100, वाई इक्वल्स टू 200, जेड इक्वल्स टू 300. ठीक है, कोई प्रॉब्लम? चलिए. सो इस तरह से ये क्वेश्चन अपने आप में कंप्लीट हो गया है. अब चलते हैं आगे. तो इस तरह से हमें सभी क्वेश्चन करने होते हैं. क्वेश्चन अपने आप में इजी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस आप स्टेप बाय स्टेप ही चलें. यदि आप स्टेप बाय स्टेप चलेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी. इसमें इतना हार्ड प्रोसीजर भी नहीं है. सबसे पहले आप दी हुए सिस्टम को एक मैट्रिक्स फॉर्म में लिख दीजिए, दैट इज ए एक्स इक्वल्स टू बी. वहां से ए निकालिए, एक्स निकालिए और बी निकालिए. ठीक है, जब ए एक्स बी आपको मिल जाएगा उसके बाद ए से निकालो डिटर्मिनेंट ऑफ ए, उसको अबाउट एनी रो और एनी कॉलम एक्सपेंड कर दीजिए, आंसर निकाल लीजिए. डिटर्मिनेंट ऑफ ए यदि जीरो आता है तो बोलेंगे सिस्टम इज इनकंसिस्टेंट, यदि जीरो नहीं आता है तो बोलेंगे आप कंसिस्टेंट. क्लियर? उसके बाद निकालिए सभी को फैक्टर की वैल्यू, उनको फैक्टर को एक मैट्रिक्स में रखो, उसका ट्रांसपोज करो तो मिल जाएगा एडजॉइंट ऑफ ए. एडजॉइंट ऑफ ए को हम आगे यूज करेंगे ए इनवर्स निकालते वक्त, क्योंकि ए इनवर्स का फॉर्मूला होता है 1/ डिटर्मिनेंट ऑफ ए इंटू एडजॉइंट ऑफ ए. डिटर्मिनेंट ऑफ ए जिसको हम निकाल चुके हैं बहुत पहले वो रखेंगे, इंटू एडजॉइंट ऑफ ए जिसको हमने अभी निकाला है. एडजॉइंट ऑफ ए इज द ट्रांसपोज मैट्रिक्स ऑफ ऑल कोफैक्टर. कोफैक्टर को रखने के बाद, ट्रांसपोज करने के बाद तब मिलता है एडजॉइंट ऑफ ए की वैल्यू. जब ए इनवर्स मिल जाए उसके बाद फॉर्मूला अप्लाई कीजिए, कैपिटल एक्स इक्वल्स टू ए इनवर्स बी. कैपिटल एक्स को ओपन कीजिए, अ कॉलम मैट्रिक्स ऑफ थ्री वेरिएबल एक्स वाई जेड, ए इनवर्स को पुट कीजिए, बी को पुट कीजिए. उसके बाद मल्टीप्लाई करके सबसे लास्ट में मल्टीप्लाई किया हमने -1/5 से,
क्योंकि यदि हम इसे शुरू में कर देते मल्टीप्लाई तो टर्म सारी बन जाती है फ्रैक्शन में, एंड फ्रैक्शन में उनको ऐड करना और माइनस करना इजी नहीं होता है, इसलिए आप उस टर्म को अवॉइड करें और बाहर उसको आप एज इट इज लिखते रहें। सो इन द लास्ट स्टेप, इन द लास्ट लाइन वी हैव टू कंपेयर लेफ्ट विद राइट एंड एक्स इक्वल्स टू 100, वाई इज 200 एंड जेड इज 300। चलिए बाकी डिस्कस करते हैं अभी इसी वक्त हम नेक्स्ट वीडियो में।